दोस्तों ये औरत झाड़ू लगा रही होती है, तभी झाड़ू इस लड़की के पैर में लग जाती। तभी लड़का बोलता है, अरे बुढ़िया तुम अंधी हो क्या? तभी लड़की इस औरत से बोलती है, मैम मैं अनुष्का, जब मेरे माता पिता गुजर गए थे तब आपने मुझे फ्री में ट्यूशन पढ़ाया था, और अगर आप ट्यूशन नहीं पढ़ाते तो आज मैं आईएएस ऑफिसर नहीं बन पाती। तभी औरत बोलती है, अरे अनुष्का बेटा तुम आज आईएएस ऑफिसर बन गए। तभी लड़की बोलती है, मैम आप यहाँ झाड़ू क्यों लगा रहे हैं? तभी औरत बोलती है, अरे बेटा मेरे पति को कैंसर था और अपने बेटे को पढ़ने मैं विदेश भेजा था, और खर्चा उठाने के लिए मुझे अपना घर और इंस्टीट्यूट दोनों बेचना पड़ा, और मेरा बेटा मुझे पहचाने से इनकार कर रहा। तभी लड़की इस औरत को अपने घर ले जाती है। तभी इस लड़की के घर से इस औरत का बेटा निकलता है और बोलता है, अरे माँ आप फिर आ गए। तभी ये सब ये लड़की देख लेती है। आगे क्या होगा उसे देखने से पहले वीडियो को लाइक करके सब्सक्राइब कर दे और कमेंट में जय श्री राम लिख दे। तभी ये लड़की अपने पति को डांटती है और ये लड़का अपनी माँ और पत्नी से माफी मांगती है।